एवरीवन, इट्स माय सेकंड मिनी व्लॉग। अभी हम लोग टेरेस पे थोड़ा घूमने आए हैं एंड मैंने अभी तक नेम डिसाइड नहीं किया है। मेरे को आई एम जस्ट सो कंफ्यूज। मैं इंस्टा पे डालूँगी और 2 नाम डालूँगी जिसमें सबसे ज़्यादा वोट आएगा वो वाला नाम मैं रखूँगी। वो खेल रहा है अभी। लेट मी शो यू, मैं दिखाती हूँ आपको। और कुछ काम से बाहर जाने के लिए रेडी हो चुकी हूँ। ये रहा मामा will bring some food, okay? Be a good girl, be a good girl. अभी मैं जाती हूँ थोड़ी देर बाद। इसके साथ थोड़ा खेलूंगी, उसके बाद मैं जाऊँगी, आ जाऊँगी। So see you in my next video.